बताने जा रहे हैं स्पेयर बस एसी के बारे में। एस्टेक 40 इसका मॉडल नंबर है। इसमें 8 डोर और 5 कंडेंसर फैन का यूज़ किया गया है। इसमें जो कंडेंसर है वो कॉपर कंडेंसर दिया गया है। इसकी कूलिंग कैपेसिटी 14 टन है और ये 12 मीटर गाड़ी के लिए सबसे बढ़िया है। इसमें 8 से 10 किलो गैस आती है। इसमें हीटिंग और कूलिंग दोनों साथ में है। इसमें जो एक्सपेंशन वाल लगे हुए हैं वो 2 है। दूसरी गाड़ियों में एक एक्सपेंशन वाल का यूज़ किया गया है और जो इसमें रिले बोर्ड दिया गया है वो बीच में दिया गया है, जो रिटर्न एयर जाली के बीच में होता है। ये एसी 2016 मॉडल है। इसकी कूलिंग कैपेसिटी अभी तक शानदार है।